आपके छींकने की रफ्तार कितनी है और क्या होता अगर एक चींटी एक इंसान के बराबर होती। नंबर 1, केकड़ा एक ऐसा जीव है जिसके खून का कोई भी रंग नहीं होता, बट जब ये ऑक्सीजन के साथ मिलता है तो ये नीले रंग का हो जाता है। नंबर 2, पूरी दुनिया में सिर्फ पैसा ही एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर कपल्स सबसे ज्यादा बहस करते हैं। नंबर 3, अगर आप गाय को सीढ़ियाँ चढ़ाते हैं तो ये आसानी से चढ़ जाएगी, बट जब आप इसे वापस उतारते हैं तो ये एक भी सीढ़ी नहीं उतरेगी। नंबर 4, एक इंसान के छींकने की रफ्तार लगभग 100 मील प्रति घंटा होती है। नंबर 5, अगर एक चींटी एक इंसान के बराबर होती तो ये एक कार से भी तेज दौड़ती और हजारों टन वजन आसानी से उठा लेती।